Hello friends, welcome to the series of lectures. In this series of lecture we are studying Indian Penal Code and studying the topic General Exceptions. This is the 16th lecture of this series of lecture of Indian Penal Code. This is the 16th lecture of Indian Penal Code. And before starting this lecture, let me introduce myself. I am Advocate Gaurav Singh Adhana, Advocate at Delhi High Court and Supreme Court and a legal consultant also. Providing coaching online and offline, and for getting coaching consultation and updated notes, you could contact me on this email ID. And I am also an educator at an academy, and this video is for teaching and social purpose and not for advertisement. So friends, let's continue with section 88. Act not intending to cause death done by consent in good faith for person benefit. Nothing which is not intent to cause death. Okay, here the means is intention. So jo intention ke sath na kiya gaya ho, means jo means ye de rakha hai ki intention ke sath na kiya gaya ho to cause death, and they are not talking about the death wo grievous hurt or hurt. Theek hai, to jo means ye इंटेंशन डेथ की इंटेंशन के साथ कोई कार्य ना किया गया हो तब क्या होगा देखते हैं. सो वी विल स्टडी लाइक दिस. एक्ट इज एन ऑफेंस बाय रीजन ऑफ एनी हार्म विच इट मे कॉज और बी इंटेंटेड. द मीन्स रिया इज इंटेंटेड बाय द डूअर टू कॉज और नोन बाय द डूअर टू बी लाइकली टू कॉज. And the another means here is knowledge. ठीक है, to any person for whose benefit it is done in good faith. ठीक है, good faith में किया गया कोई कार्य, and who has given a consent. तो good faith में होना चाहिए plus consent होनी चाहिए उस व्यक्ति की, whether express or implied हो, to suffer that harm. ठीक है, उस harm को suffer करने के लिए, or to take the risk of that harm. ठीक है, तो we would split this section like this. कि कंसेंट होनी चाहिए, कंसेंट एक्सप्रेस इंप्लाइड होगी, और वो किसके लिए, सफर दैट हार्म के लिए और टू टेक द रिस्क ऑफ दैट हार्म. ठीक है, और जो व्यक्ति उस कार्य को कर रहा है, जो एक्ट कर रहा है उस व्यक्ति के ऊपर, ठीक है, एक्यूज जो एक्ट कर रहा है या डूअर कर रहा है जो भी, देन ही हैज द नॉलेज और इंटेंशन, ही हैज इंटेंशन दैट सच काइंड ऑफ हार्म वुड बी कॉज्ड बाई हिज एक्ट, or he has knowledge that such kind of harm would be caused by this his act, or he done the act with intent to cause such harm. This is what the plain reading of section 88 says. Means death ke alawa koi bhi kiya gaya koi bhi karya jo even hurt grievous hurt kuch bhi ho sakta hai with intention or knowledge, then the defense would be covered in under section 88. And the act must be done for the benefit of the person. So we would see the elements of section 88. For section 88, benefit is must be there. Benefit of what? Body, mind, reputation and property. And in section 92, explanation, it is clearly given that the benefit must not be of mere pecuniary benefit. ठीक है, तो उसमें क्लियरली लिखा है एक्सप्लेनेशन में, मियर पेक्यूनरी बेनिफिट इज नॉट बेनिफिट विद इन द मीनिंग ऑफ सेक्शन 88, 89 एंड 92. ठीक है, गुड फेथ में होना चाहिए, कंसेंट दे दी चाहिए थी उस व्यक्ति द्वारा. ठीक है, विक्टिम की कंसेंट होनी चाहिए थी. हेयर दे आर नॉट सेइंग दैट कंसेंट ऑफ द गार्जियन. ठीक है, दे आर कंसेंट ऑफ द विक्टिम, दे आर टॉकिंग अबाउट द कंसेंट ऑफ द विक्टिम इटसेल्फ. ठीक है, कंसेंट एक्सप्रेस भी हो सकती है और इम्प्लाइड भी हो सकती है. तो कंसेंट विक्टिम की चाहिए, इट मीन्स ही मस्ट बी ऑफ ग्रेटर देन और इक्वल टू 12 ईयर्स. ठीक है, वाई फॉर आई पी सी विक्टिम मस्ट विक्टिम शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 12 ईयर्स, सेक्शन 90 में दे रखा टू गिव द कंसेंट, तभी उसकी कंसेंट मानी जाएगी. Otherwise, it would not be considered to his consent. ठीक है, and consent must not be mere of the pecuniary benefit. जो section 92 के explanation में दे रखा है,
अब पेक्यूनरी बेनिफिट्स कैसे हैं, मान लेते हैं कि एक बॉय ऑफ 15 ईयर, 15 ईयर का कोई लड़का गया डॉक्टर के पास, ठीक है। उसने बोला डॉक्टर से कि डॉक्टर साहब मेरे अंगूठा काट दो। तो डॉक्टर साहब ने पूछा व्हाई यू वांट टू कट योर थम, तो उसने कहा जिससे कि मुझको भीख ज़्यादा मिल जाई करेगी, तो आर्म्स के लिए, फॉर द पर्पज ऑफ आर्म्स ही वॉन्ट टू कट ऑफ हिज थम, ठीक है। तो डॉक्टर साहब ने उसका अंगूठा काट दिया। तो डॉक्टर साहब चाहते हैं कि ही वुड गेट द बेनिफिट अंडर सेक्शन 88, बिकॉज ही गिव द ही डन द एक्ट गुड फेथ, ही टेकन द कंसेंट ऑल्सो, बिकॉज 15 ईयर्स का था एंड बेनिफिट, बट हियर द बेनिफिट इज ओनली फॉर द सेक्स, फॉर हियर फॉर दिस एग्जाम्पल द बेनिफिट इज द पेक्यूनरी बेनिफिट, खाली पेक्यूनरी बेनिफिट था एंड इट इज रेस्ट्रिक्टेड बाई द एक्सप्लेनेशन ऑफ द सेक्शन 92 क्लियरली, सो ही वुड नॉट गेट द डिफेंस अंडर सेक्शन 88 ऑफ द इंडियन पीनल कोड। नाउ वी वुड सी द एलिमेंट गुड फेथ। गुड फेथ मीन डू केयर एंड अटेंशन। अब इसमें एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक जैसे डॉक्टर डिलीवरी के टाइम पे ऑपरेशन करता है किसी का, देन ही डन ए ऑपरेशन ऑफ वोमेन, और वोमेन का ऑपरेशन किया उसके बाद, ठीक है, तो वो बेड रेस्ट पे थी, उसके कुछ देर बाद उसको वॉमिटिंग वगैरह हुई, वॉमिट ऑफ ब्लड एंड आफ्टर दैट शी डाइड, ठीक है। तो एग्जामिनेशन में ये पता पड़ा कि दैट डॉक्टर लेफ्ट द पेयर ऑफ सीजर्स, ठीक है, कैंची उसके अंदर छोड़ दी पेट के अंदर, और दैट्स वाई सी डाइड। तो हेयर द ऑपरेशन इज डन फॉर द बेनिफिट ऑफ द चाइल्ड बॉडी, ठीक है, चाइल्ड के लिए की गई थी उस औरत की, ठीक है, विद द कंसेंट ऑफ दैट वुमेन की गई थी, ठीक है। अब वेदर ही इन द सर्जरी डन विद द गुड फेथ और नॉट, इट मस्ट बी एग्जामिन्ड। तो ड्यू केयर और अटेंशन के साथ हुई थी कि नहीं हुई थी, अगर ड्यू केयर के साथ हुई होती तो उसके अंदर जो एब्डोमिनल में जो सीजर छूटी थी, या फिर कैंची जो उसके एब्डोमिनल में छूटी थी, दैट मस्ट नॉट बी लेफ्ट, और ये इस सरासर एक लापरवाही है, एंड ही वुड नॉट गेट द डिफेंस अंडर सेक्शन 88 एंड हेंस द डॉक्टर हेल्ड लाइबल फॉर द ऑफेंस एंड ही वुड नॉट गेट द डिफेंस अंडर सेक्शन 88। सो वी कैन से दैट 88 कवर एनी हार्म इंक्लूडिंग द डेथ ऑफ ए पर्सन, बट द प्रायर इंटेंशन ऑफ द डूअर शुड नॉट बी टू कॉज द डेथ ऑफ दैट पर्सन, ठीक है। तो प्रायर इंटेंशन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो जो वर्ड हार्म यूज हुआ है सेक्शन 88 में, इंक्लूड एवरीथिंग इवन द डेथ ऑफ ए पर्सन, बट जो प्रायर इंटेंशन नहीं होनी चाहिए, दैट इज द एक्सेप्शन, ठीक है। एक्सेप्शन इज ओनली द इंटेंटेड टू कॉज ऑफ डेथ, इंटेंशन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। सो सी द इलस्ट्रेशन, ए सर्जन नोइंग दैट ए पर्टिकुलर ऑपरेशन इज लाइकली टू कॉज द डेथ ऑफ ए जेड हु सफर्स अंडर पेनफुल कंप्लेंट बट नॉट इंटेंट टू कॉज जेड, ही इज नॉट हैविंग द इंटेंशन एंड इंटेंटिंग इन गुड फेथ जेड बेनिफिट परफॉर्म दैट ऑपरेशन ऑन जेड विद जेड्स कंसेंट, ए हैज कमिटेड नो ऑफेंस, ठीक है। इवन दो ऑपरेशन इज लाइकली टू कॉज डेथ ऑफ जेड, बट ही इज नॉट इंटेंटेड टू कॉज द डेथ ऑफ जेड, सो ही वुड गेट द डिफेंस अंडर सेक्शन 88। Now let's see section 89. The difference between the section 88 and 89 is only one. In 88, the act is done for the benefit of a person above 12 years of age, but in 89, the act is done for the benefit of a person below the age of 12 or unsound. ठीक है? And in 88, consent of that person is, that is victim is sufficient. Here the consent to be taken of the guardian of the victim, ठीक है, that person. Otherwise all other elements are same as in 88. And in section 89 exceptions are more. जो 92 में हमने पढ़े थे same exception, जो proviso हैं वो इधर मिलेंगे हमको. Section 89 nothing which is done in good faith, ठीक है. So it is the necessary element which is done in good faith for the benefit. What is the meaning of benefit?
Body, mind, reputation, pecuniary benefits not covered. Explanation of section 92 clearly says it. Okay. And good faith is with proper due care and attention. Okay. Of a person under 12 year of age or of unsound mind by or by consent. What is the meaning of by or by consent? Means nothing is often doing in good faith or benefit of a person under 12 year of age or of unsound by the guardian itself, ya to guardian khud kare, or by the consent of the guardian, either express or implied of the guardian or other person having lawful charge of that person, is offense by reason of any harm which it may cause or be intended by the doer to cause or be known by the doer to be likely to cause to that person. ठीक है, तो कोई भी harm होता है तो इसके लिए liable नहीं होगा accused. ठीक है, sorry doer, he would get the defense under section 89. In this the doer may be guardian himself also by the virtue of word used by and by the consent of the guardian or any person lawful charge act done by other person. ठीक है, और by himself done by guardian or other person lawful charge himself doing for the benefit and with the good faith and for the benefit of that person who is below 12 years of age and sound, then he would get the defense under section 89 and the act done by him is not an offense if otherwise would be offense if it would not fall under the general exception of section 89 of Indian Penal Code. So section 89 is same as section 88 except under jo age ki baat hai uska. Theek hai, wo section 88 is covering the persons consent of the persons above 12 years of age. Here we are talking about the person who are having below 12 years. Theek hai, so otherwise all things are same for the benefit of that person only, benefit of body, mind, reputation, property. Theek hai, acting in good faith, good faith means with proper due care and attention. Theek hai, and consent here means jab less than 12 year age hai then it would be in 89, or jab above 12 years of age hai, then it would be 88, and if a person is unsound then also in section 89. So consent kiski leni padegi humko, guardian ki leni padegi, a person who is having the lawful charge. Theek hai, what is the meaning of by or by consent used in section 89? I have already told you, it means that is by the guardian itself, the act done by the guardian itself in good faith and for the benefit of that person, then he would get the defense under section 89, or the act done by some other person by the consent of the guardian, then that person would get the defense under section 89. Theek hai, that is meaning of by is harm caused by guardian himself, or by consent means harm caused by any other person. Theek hai, by guardian consent. Let's have an example for section 89. The other difference between section 88 and 89 is 88 person ki khud ki consent hoti hai, but 89 mein guardian ki consent hoti hai. Theek hai, to example lete hain ki jo teacher hote hain school mein, teacher wagera padhate hain, to hamara bachcha padhne jata hai to usko teacher punishment dete hain. Then whether there is consent of the guardian or not for doing that act. So to a limited extent, jab extent tak jab teacher usko punishment dete hain, then it will be considered that there is a there is consent by the guardian to the teachers. Theek hai, and it would be implied consent. So jaise punishment kaise dobara, agar koi bachcha yaad nahi karke aaya to usko 5 times likhne ke liye de diya, या क्लास से बाहर खड़ा कर दिया. ठीक है, आउट ऑफ क्लास, आउट कर दिया क्लास से. ठीक है, 5 टाइम्स लिखने दे दिया, या फिर
वहीं पर खड़ा होकर याद करने के लिए बोल दिया। तो इस तरह की जो लिमिटेड होती हैं, ज़्यादा किसी को हरेस ना करें, इस तरह की कंसेंट होती है। ठीक है, तो कंसेंट बाय गार्जियन टू टीचर फॉर पनिशिंग चिल्ड्रन टू विद सम रेस्ट्रिक्शंस, कुछ रेस्ट्रिक्शंस रहती हैं। कुछ क्या मतलब, एक रेस्ट्रिक्शन का एक स्केल रहता है कि इस मोर ब्रूटल क्रूअल टाइप का ऑफ पनिशमेंट नहीं दी जाएंगी। जैसे कि किसी को पीटना, बच्चे को पीटना, उसको भरी दोपहरी में धूप में बाहर खड़ा कर देना उसको, ठीक है, धूप में और पूरे दिन खड़े होने के लिए रख देना, तो सच काइंड ऑफ पनिशमेंट इज नॉट अलाउड। तो या फिर जो क्लास वगैरह से बाहर खड़ा किया है, तो उधर भी अगर पजेसिव है ज़्यादा बच्चा और उसके पेरेंट्स ने बता रखा है कि भाई ये ज़्यादा पजेसिव है, माइंड कर लेता है इन बातों को, और टीचर आता है उसको आते ही बाहर खड़ा कर देता है, तो एक दिन आके उसने सुसाइड कर लिया बच्चे ने, तो दैट काइंड ऑफ दैट मे बी सीन विद इन द सरकमस्टेंसेज ऑफ द केस। तो वो भी सरकमस्टेंस में देखा जाएगा केस के में कि वेदर दैट पनिशमेंट वुड अलाउड और नॉट, और उस टीचर को उसके बारे में पता था कि नहीं पता था कि दैट चिल्ड्रन इज पजेसिव और नॉट। ठीक है, तो वो सारी चीज देखी जाएंगी। अब हेयर, अभी तो टीचर की बात करी, तो बाई द कंसेंट ऑफ गार्जियन, तो ये हो गया बाई द कंसेंट ऑफ गार्जियन। अब बाई गार्जियन इटसेल्फ, बाई गार्जियन इटसेल्फ अगर कोई पनिशमेंट दी जाती है, थप्पड़ वप्पड़ मार दिया जाता है, या फिर उसको खड़ा कर दिया जाता है, या फिर हाथ ऊपर कर खड़ा कर देते हैं, दैट टू विद इन ए लिमिटेड एक्सटेंट, कि भाई मारना पीटना वैसे अलाउड नहीं है, तो बाय द गार्जियन देन ही वुड गेट द डिफेंस इन सेक्शन 88। तो वैसे मारना पीटना अलाउड नहीं है। ठीक है, तो ये उसमें भी देखना पड़ेगा कि वेदर द गुड फेथ इज देयर और नॉट। जैसे कि धूप में ज़्यादा खड़ा कर दिया और उसको पता था कि भाई इसको मेंटल ज़्यादा सोच लेगा इस बात को, और ही इज पजेसिव, तब भी बाहर खड़ा कर देता था टीचर डेली डेली, तो इट वुड बी सीन दैट वेदर गुड फेथ इज मिसिंग और नॉट। ठीक है, एक्ट नेग्लिजेंटली तो नहीं किया, ठीक है, किसी ने, गार्जियन ने या टीचर ने। ठीक है, तो इसमें इलस्ट्रेशन देख लेते हैं। ए इन गुड फेथ फॉर हिज चाइल्ड्स बेनिफिट विदाउट हिज चाइल्ड्स कंसेंट हैज हिज चाइल्ड। ठीक है, तो यहाँ पे गुड फेथ वर्ड का यूज हुआ हैज हिज चाइल्ड कट फॉर द स्टोन बाई ए सर्जरी। तो ऑपरेशन वगैरह जो पथरी वगैरह हो जाती है उसके लिए सर्जरी वगैरह करने के लिए कंसेंट दी। नोइंग इट लाइकली दैट द ऑपरेशन विल कॉज द चाइल्ड्स डेथ। यार जो विल है यहाँ पे मे आना चाहिए, बट ठीक है, तो मे आना चाहिए पर विल रहने दो, डोंट कट इट। नोइंग इट लाइकली दैट द ऑपरेशन मे कॉज द चाइल्ड्स डेथ बट नॉट इंटेंडिंग टू कॉज द चाइल्ड्स डेथ, पर उसकी इंटेंशन नहीं थी। ठीक है, नॉलेज तो थी पर इंटेंशन नहीं थी। ए इज विद इन द एक्सेप्शन इज एज मच एज हिज ऑब्जेक्ट वॉज द क्योर ऑफ द चाइल्ड। ठीक है, तो उसको डिफेंस मिल जाएगा इस सेक्शन के अंदर जितना कि जरूरी था उसको क्योर करने के लिए चाइल्ड को, अगर उतना ही किया गया है तो। प्रोवाइजो देख लेते हैं इसके। प्रोवाइडेड फर्स्ट, द फर्स्ट एंड सेकेंड प्रोवाइजो आर सेम, प्रोवाइडेड इन सेक्शन 92 प्रोवाइजो से सेम है। दिस इज एक्सेप्शन शैल नॉट एक्सटेंड टू इंटेंशनली कॉजिंग द डेथ और अटेम्प्टिंग टू कॉज डेथ, सेम एज 92। दिस सेकेंडली दिस दैट दिस एक्सेप्शन शैल नॉट एक्सटेंड टू ऑफ डूइंग एनीथिंग विच द पर्सन डिड डूइंग इट नोज। नॉलेज है यहाँ पे इंटेंशन की बात की है, जो मीन्स रही है नोज टू बी लाइकली टू कॉज डेथ फॉर एनी पर्पज अदर देन द प्रिवेंटिंग ऑफ डेथ और ग्रीवियस हर्ट। ठीक है, तो प्रिवेंट करने के लिए और क्योरिंग एंड क्योरिंग ऑफ एनी ग्रीवियस डिजीज और इन्फर्मिटी। तो ये चार ही चीजें उसमें भी 92 में, डेथ, ग्रीवियस हर्ट, क्योरिंग ग्रीवियस डिजीज और इन्फर्मिटी। देयर इज अ डिफरेंस इन द थर्ड प्रोविजो इन दिस दैट द एक्सेप्शन दैट दिस एक्सेप्शन शैल नॉट एक्सटेंड टू ऑल एंटायरली कॉजिंग ऑफ ग्रीवियस हर्ट, बट इन सेक्शन 92 वेयर दे आर रेटिंग ओनली द वर्ड हर्ट। ठीक है, और टू द अटेम्प्टिंग टू कॉज ग्रीवियस हर्ट,
unless it be for the purpose of preventing death, grievous hurt or curing of any grievous disease or infirmity. तो और बाकी के एलिमेंट्स सब सेम है, खाली जो डिफरेंस है वो वर्ड हर्ट और ग्रीवियस हर्ट में. 92 में वर्ड हर्ट यूज हुआ है, इधर वर्ड ग्रीवियस हर्ट यूज हुआ है. एंड फोर्थ वन इज अबेटमेंट वाला पार्ट, इट इज सेम एंड वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. नाउ वी विल सी द कोरिलेशन बिटवीन द सेक्शंस 87, 88, 89 एंड 92. ठीक है, तो एग्जाम में जो सवाल आएगा तो उसमें टाइम बचाने के लिए अगर क्वेश्चन आता है विदाउट कंसेंट, अगर द सवाल है कि जो कोई कार्य किया एनी एक्ट डन विदाउट कंसेंट, तो 87, 88, 89 में जाने की जरूरत ही नहीं है, डायरेक्टली वी वुड गो टू द सेक्शन 92. सो क्वेश्चन केम विदाउट कंसेंट, देन एग्जाम इन द सेक्शन 92. बट सपोज इफ द क्वेश्चन केम विद कंसेंट, देन वी वुड गो एंड सी सेक्शन 87, 88, 89. ठीक है, तो विद कंसेंट में ये तीनों सेक्शन लाइक करेंगे. अब फिर उसको फर्दर एग्जामिन करने के लिए इन तीन में से पर्टिकुलरली कौन सा सेक्शन लाइक करेगा, देन वी वुड सी वेदर जो बच्चा जिसको इंजरी कॉज हुई है ही इज ग्रेटर देन 18 और नॉट, सॉरी लेस देन 18 और नॉट. ठीक है, अगर वो लेस देन 18 है देन वी वुड गो टू सेक्शन 87. सॉरी द पर्सन इज अबव 18. ठीक है, अगर पर्सन अबव 18 है तब हम जाएंगे 87 में. ठीक है, 88 और 89 में जाने की जरूरत नहीं है. तो अगर विद कंसेंट होता है, विदाउट कंसेंट होता है तो फिर डायरेक्टली हम 92 में चले जाएंगे. अगर विद कंसेंट होता है तब हम देखेंगे कि अगर जो पर्सन है जिसके साथ एक्ट हुआ है तो वो अगर ग्रेटर देन एज ऑफ 18 है देन वी वुड गो टू द सेक्शन 87, फिर 88, 89 में जाने की जरूरत नहीं है. अब कोई व्यक्ति लेस देन 18 एंड ग्रेटर देन 12 और इक्वल टू 12, ठीक है, देन वी विल सी सेक्शन 88. ठीक है, 88 में जाएंगे. अगर कोई बच्चा 12 साल से छोटा है देन वी विल गो डायरेक्टली टू द 89 विद कंसेंट, अगर कंसेंट ले रखी है, ठीक है, गार्जियन वगैरह की. तो यहाँ पे 89, ठीक है, कंसेंट किसकी चाहिए, गार्जियन वगैरह की. तो अगर बच्चा लेस देन 12 ईयर्स है या अनसाउंड है एंड बेनिफिट इन्वॉल्व, द एलिमेंट ऑफ बेनिफिट इज इन्वॉल्व इन सेक्शन 89. ठीक है, तो हम 89 में चले जाएंगे. और अगर कोई 12 साल से बड़ा है या फिर 12 साल के बराबर है, ठीक है, तब द सिचुएशन वुड लाई इन सेक्शन 88. ठीक है, 12 साल से बड़ा है या 12 साल के बराबर है और 18 ईयर से नीचे हैं, तब हमारा 88 में लाई करेगा. हियर ऑल्सो द बेनिफिट इज इन्वॉल्व, जो एलिमेंट बेनिफिट इन्वॉल्व है, बेनिफिट इसमें भी आएगा एलिमेंट और इसमें भी बेनिफिट आएगा, बट हेयर इन सेक्शन 87 बेनिफिट इज नॉट देयर. सॉरी एक चीज गलत पढ़ा दी, दैट इज ग्रेटर देन और इक्वल टू 12. तो अब वो अगर बेनिफिट एलिमेंट इन्वॉल्व है, बेनिफिट एलिमेंट दे रखा है, देन इट वुड बी सेक्शन 88. और अगर बेनिफिट एलिमेंट इन्वॉल्व नहीं है और एज अबव 18 है देन इट वुड बी सेक्शन 87. ठीक है, तो 12 साल से ऊपर या इक्वल टू 12 ईयर्स और बेनिफिट इन्वॉल्व है देन इट वुड बी 88, और बेनिफिट इन्वॉल्व है तो 88, 89 में जाएंगे. अगर 12 ईयर्स से नीचे का है, अनसाउंड है, तो 89 में जाएंगे. अगर बेनिफिट इन्वॉल्व है, जो बेनिफिट एलिमेंट है प्रेजेंट और 12 ईयर्स से अप है या इक्वल है देन वी वुड गो टू सेक्शन 88. ठीक है, तो 87 में हमारा बेनिफिट कोई एलिमेंट नहीं है, इस वजह से अबव 18 ईयर्स ऑफ एज होना चाहिए. तो एग्जामिनेशन के और डिफरेंशिएशन के अलग अलग तरीके हैं. अगर बेनिफिट इन्वॉल्व है तो सेक्शन 92 आएगा हमारा, या 88, 89, तो 87 में हम जाएंगे ही नहीं अगर बेनिफिट एलिमेंट है. और अगर बेनिफिट नॉट इन्वॉल्व है और ग्रेटर देन 18 ईयर्स है देन इट इज 87. ठीक है, और एग्जामिनेशन अगर हम कंसेंट के बेसिस पर करेंगे तो कंसेंट अगर नहीं था सेक्शन 92, और अगर कंसेंट था तो लेस देन 12 ईयर्स और साउंड अनसाउंड पर्सन गार्जियंस का कंसेंट था तो 89, अगर खुद का कंसेंट था अगर वो 12 ईयर्स से ज़्यादा या बराबर था देन सेक्शन 88, एंड द एलिमेंट बेनिफिट इज नॉट इन्वॉल्वड एंड द पर्सन इज अबव 18 देन इट वुड गो इन टू द सेक्शन 87 एंड अदर वे ऑफ एग्जामिनेशन. अगर डायरेक्ट गार्जियन वगैरह का आ जाए तो समझ लेना 89 ही है, क्योंकि इसमें ना तो गार्जियन की
बात की है, ना तो सेक्शन 88 में गार्जियन की बात की है, ना 87 में बात करी है, ठीक है। इसमें तो कोई कंसेंट की जरूरत ही नहीं 92 में, ठीक है। तो अगर विदाउट कंसेंट आ गया तो डायरेक्टली 92 पकड़ लेना, अगर विद द कंसेंट ऑफ गार्जियन आ गया तो डायरेक्टली 89 पकड़ लेना, और अगर बेनिफिट नॉट इन्वॉल्व आता है तो डायरेक्ट 87 पकड़ लेना। तो बाद में बचा क्या, अगर इन तीनों में से कोई, चारों में से ये तीन पकड़ में नहीं आ रहे तो बाकी का बचा क्या, 88 बचा। मीन्स जो अबाउट 12 ईयर्स या इक्वल टू 12 ईयर्स हैं और बेनिफिट इन्वॉल्व है तो 88 हो जाएगा, ठीक है। सो जो बताया था मैंने वो गलती से बता दिया था इसमें एक टर्म, तो इसको ध्यान रखना। हियर द एलिमेंट इज अबाउट 12 ईयर्स एंड इक्वल टू 12 ईयर्स, नॉट बिटवीन 18 एंड 12, ठीक है। हियर अबाउट 18 ईयर्स। नाउ लेट सी सेक्शन 91, एक्सक्लूजन ऑफ एक्ट्स विच आर ऑफेंसेस इंडिपेंडेंटली ऑफ हार्म कॉज। द एक्सेप्शंस इन सेक्शन 87, 88 एंड 89 डो नॉट एक्सटेंड टू एक्ट्स विच आर ऑफेंसेस इंडिपेंडेंटली ऑफ एनी हार्म विच दे मे कॉज और बी इंटेंडेड टू कॉज और बी नोन टू बी लाइकली टू कॉज टू दैट पर्सन गिवन द कंसेंट और ऑन हुज बिहाफ द कंसेंट इज गिवन, ठीक है। तो टू द पर्सन गिवन द कंसेंट, तो या तो खुद ने कंसेंट दे दिए तो दे आर टॉकिंग अबाउट द 87 एंड 88, क्योंकि 87 में जो अबाउ 18 ईयर ऑफ एज है वो खुद कंसेंट दे सकता है, और क्लियरली लिखा है इस सेक्शन 87 में दैट एज क्लियर मेंशन है कि अबाउ 18 ईयर ऑफ एज। नाउ बिलो द 18 ईयर ऑफ एज 88 89 में है हमारा, ठीक है। तो 88 में हमारा लिखा है हु इज कैपेबल ऑफ गिविंग कंसेंट, तो 88 में लिखा कैपेबल ऑफ गिविंग कंसेंट। एंड एंड बाई सेक्शन 90 कंसेंट ऑफ चाइल्ड, जो थर्ड पैराग्राफ है इसमें क्लियर लिखा है, अनलेस द कॉन्ट्रेरी अपियर्स फ्रॉम द कंसेंट, इफ द कंसेंट इज गिवन बाई ए पर्सन हु इज अंडर 12 ईयर ऑफ एज, ठीक है, तो उसकी कंसेंट नहीं मानी जाएगी, ठीक है। तो 88 में जो वर्ड क्लियरली एज तो नहीं मेंशन है, बट कंसेंट मानी गई है, तो मीन्स इट इज टॉकिंग अबाउट द अबाउट पर्सन हु इज अबाउट द चाइल्ड हु इज अबाउट द एज ऑफ 12 ईयर्स और इक्वल टू द एज ऑफ 12 ईयर्स, और जो बिलो 12 ईयर्स हैं वो 89 में हमारे कवर होते ही। तो उधर कंसेंट किसकी जरूरत है, हमारी गार्जियंस की कंसेंट जरूरत है। तो ये जो सेक्शन 89 के लिए यूज हुआ है, ये वाला ऑन हुज बिहाफ द कंसेंट इज गिवन, इट इज अबाउट फॉर द गार्जियंस, ठीक है। तो क्लियरली कहता है 87 88 89 हमारे एक्सटेंड नहीं होंगे, तो इसके बारे में बता कि रेस्ट्रिक्शन बताया इनका, जो एक्ट्स का रेस्ट्रिक्शंस बताया कि कौन किस किस को इन सेक्शंस के अंदर डिफेंस मिलेगी। तो उन एक्ट्स को डिफेंस नहीं मिलेगा 87 88 89 में जिन एक्ट्स के लिए कंसंट नहीं दी गई है बाई देम और बाई द गार्जियन, ठीक है। 89 में बाई द गार्जियन और 87 88 में बाई द पर्सन हु हैज गिवन द कंसेंट, तो उनके द्वारा जिस चीज के लिए कंसेंट दी गई है खाली उसी के द्वारा, वही एक्ट करने पर अगर कोई हार्म होता है तभी हमारा डिफेंस मिलेगा। उसके अलावा कोई और एक्ट अगर किया गया है जिसके लिए कंसेंट नहीं दी गई है तो डिफेंस नहीं मिलेगा 87 88 89 में। दिस इज सेड इन द सेक्शन 91, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि ए और बी दो व्यक्ति हैं, तो इनके बीच में कोई खेल हो रहा है मान लो उस तरीके का, तो गदा युद्ध हो रहा है मान लो, ये समझ लो गदा युद्ध टाइप का खेल हो रहा है। तो इसमें क्या होता है कि जो धड़ से ऊपर का एरिया होता है किसी व्यक्ति के, जो पैर नहीं होते इससे ऊपर के एरिया पे प्रहार करना रहता है, ठीक है, उससे नीचे के एरिया पे अलाउड नहीं है, ठीक है। तो अब ए और बी के बीच में हो रहा है, तो माना जाता है इसमें जब युद्ध कर रहे हैं तो उसके कुछ नियम होते हैं, या फिर कोई हम खेल खेल रहे हैं तो उसके कुछ नियम होते हैं, कुश्ती वगैरह या फिर युद्ध, ये गदा खेल है तो इसके कुछ नियम होते हैं। अब उन नियमों का पालन करना पड़ता है, अब जो नियम दे रख पता होता है, जो नियम है तो वो दोनों व्यक्तियों को पता है, तो इसका मतलब अगर एक्सप्रेस कंसेंट नहीं भी है तो दोनों खिलाड़ी हैं और डेली खेलते हैं, तो इसका मतलब दे गिवन द एम्प्लॉयड कंसेंट, तो ये माना जाएगा। अब
कोई एक्ट होता है, अब उस नियम के अनुसार अगर कोई खेलता है कि जैसे इस युद्ध की देख लेते हैं गदा के खेल में, तो ऊपर अगर कोई प्रहार करता है ऊपर के शरीर पर, जो कमर से ऊपर के शरीर पर अगर कोई प्रहार करता है, तो माना जाएगा ही ए पर्सन इज डूइंग एक्ट और ए पर्सन डूइंग हार्म विच फॉर विच इट इज कंसेंटेड, ठीक है, इसके लिए तो कंसेंट है। पर अगर वो बी व्यक्ति हमारा अगर उसका प्रहार कमर से नीचे कर देता है, पैर पे कर देता है या फिर घुटने वगैरह पर कहीं कर देता है, देन इट वुड बी कंसिडर्ड द पर्सन इज डूइंग एन डिफरेंट एक्ट विच इज नॉट कंसेंटेड, तब हमारा क्या कहते हैं उसको डिफेंस नहीं मिलेगा इन तीनों सेक्शंस में से किसी में, 87, 88, 89, ठीक है, और उस चीज के लिए अगर रिस्क लेता है। सो वी कैन से दैट वेन एवर ए कंसेंट हैज गिवन टू कॉज ए पर्टिकुलर हार्म बाय डूइंग एन एक्ट, द डिफेंस विल बी अवेलेबल ओनली इफ द सेम एक्ट वॉज बी डन एंड द सेम हार्म वॉज कॉज्ड, दस इफ द एक्यूज डज ए डिफरेंट एक्ट एंड कॉज ए डिफरेंट हार्म ही विल नॉट गेट द डिफेंस। अब इसमें एक एग्जाम्पल देख लेते हैं कि एक प्रेग्नेंट लेडी है, गिव कंसेंट फॉर फेंसिंग, मतलब तलवारबाजी के लिए उसने अपनी सहमति दे दी एंड सी गेट मिसकैरेज, तो क्या उसको डिफेंस मिलेगा? तो इधर सिंस उसने तो अपनी सहमति दे दी लेडी ने, अब उसको कोई हार्म होता तो कोई दिक्कत नहीं है, बट जो मिसकैरेज हुआ है दैट इज ए डिफरेंट ऑफेंस, और हार्म किसको हुआ? बच्चे को हुआ। तो जब हम मिसकैरेज पढ़ेंगे तब ये पढ़ेंगे देन द पर्सन हु इज डूइंग द मिसकैरेज या फिर जिसकी गलती से हुआ है, तो इट इज ए डिफरेंट ऑफेंस, तो उस औरत को भी सजा मिल सकती है, दैट्स अ डिफरेंट ऑफेंस। एंड द पर्सन हु इज इन अपोजिशन, तो जिसने क्या कहते हैं जिसने कंसेंट से या उसके साथ लड़ना स्वीकार किया है, उसका गुड फेथ मिसिंग है। क्यों मिसिंग है? क्योंकि बिकॉज ही नोज दैट द लेडी इज प्रेग्नेंट, ठीक है, तो इवन दो सी गिविंग द कंसेंट तब भी वो उसके गुड फेथ जो क्या एलिमेंट विद ड्यू केयर और वो मिसिंग है, क्योंकि कोई भी अगर ऐसा एक्ट करेगा उसको पता है कि वो लड़ाई करे तलवारबाजी में कुछ ऐसी जगह लग सकता है जिससे उसको हार्म हो सकता है बच्चे को, और जिसके लिए वो ऑथराइज नहीं है वो कंसेंट देने के लिए, ठीक है, अपने लिए ही तो दे सकती है, बच्चे के लिए थोड़ी दे देंगे। इफ द प्रेगनेंट वुमेन गिव्स द सो वी कैन से दैट इफ द प्रेगनेंट वुमेन गिव्स कंसेंट टू सफर सम हार्म एंड इन दैट प्रोसेस मिसकैरेज कॉज टू हर, द एक्यूज्ड विल नॉट गेट द डिफेंस ऑफ कंसेंट फॉर द डिफेंस ऑफ मिसकैरेज। लेट्स सी सेक्शन 90, 90 इज टॉकिंग अबाउट द कंसेंट, ठीक है, तो इसमें पहले सेकंड पैराग्राफ पढ़ते हैं, तो इससे पहले ये पढ़ना पड़ेगा, ए कंसेंट इज नॉट सच ए कंसेंट एज इट इंटेंडेड बाय एनी सेक्शन ऑफ दिस कोड, इफ द कंसेंट इज गिवन बाय ए पर्सन हु फ्रॉम द अनसाउंडनेस ऑफ माइंड, ठीक है, अनसाउंडनेस ऑफ माइंड की वजह से और इंटॉक्सिकेशन की वजह से सेकंड, और थर्ड इज अनेबल टू, ठीक है, सेकंड टू हो गए, इज अनेबल टू अंडरस्टैंड द नेचर एंड कॉन्सिक्वेंस ऑफ दैट टू विच ही गिव्स हिज कंसेंट, ठीक है, तो सेक्शन 90 इज टॉकिंग अबाउट द कंसेंट, बट द डेफिनेशन इज नेगेटिव डेफिनेशन, इट इज नॉट कवरिंग द एलिमेंट्स दैट विच वुड बी व्हाट वुड बी कंसिडर्ड टू बी कंसेंट, बट इट इज सेइंग व्हाट इज नॉट टू बी कंसिडर्ड एज कंसेंट, तो किस चीज को हम कंसेंट नहीं मानेंगे वो सेक्शन 90 बताता है, इट इज अ नेगेटिव डेफिनेशन, ना कि ये बताता कि किस चीज को हम कंसेंट मानेंगे। सो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द कंसेंट इन द सेकंड पैराग्राफ ऑफ सेक्शन 90, ठीक है, सेक्शन 90 के सेकंड पैराग्राफ के बारे में, कंसेंट के बारे में बात करते हैं, तो कंसेंट किस चीज से नहीं होनी चाहिए? अनसाउंडनेस ऑफ माइंड से नहीं होनी चाहिए। तो हियर किसके माइंड का हम देखेंगे, एग्जामिन करेंगे? माइंड ऑफ विक्टिम, नॉट ऑफ द एक्यूज, ठीक है, जबकि सेक्शन 84, सेक्शन 84 और 85 में वी वुड एग्जामिन द माइंड ऑफ द एक्यूज, बट इन सेक्शन 99 वी एग्जामिन द माइंड ऑफ द विक्टिम, ठीक है, विक्टिम के माइंड का देखेंगे, और अनसाउंडनेस उस टाइम देखा जाएगा एट द टाइम व्हेन द कंसेंट इज गिवन, अब उससे पहले अनसाउंड था या बाद में था, हो सकता है उस टाइम जिस टाइम कंसेंट दिया उस टाइम अनसाउंड
ना हो, ठीक है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। या फिर जिस टाइम कंसेंट दिया उस टाइम अनसाउंड था, बाद में अनसाउंड नहीं रहा, तब फर्क पड़ेगा, ठीक है। तो अनसाउंडनेस में ये एग्जामिन करेंगे कि उस टाइम था कि नहीं था, ठीक है। एंड इंटॉक्सिकेशन, कि इंटॉक्सिकेशन में कोई हमारा कंसेंट ना दी गई हो, तो इंटॉक्सिकेशन के लिए हम टेस्ट करेंगे रीजनेबल पर्सन का, कि एक दो पैक लेने के बाद या फिर कुछ उस तरह का नशीला पदार्थ उसने खा रखा था, तो उसमें अगर रीजनेबल व्यक्ति भी इंटॉक्सिकेटेड माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा, कि उसको माना जाएगा कि उसको कंसेंट देने के लिए सक्षम था या नहीं था, तो वी वुड सी वेदर ही इज अनेबल टू अंडरस्टैंड द नेचर एंड कॉन्सिक्वेंस ऑफ द थिंग विच ही इज कंसेंटिंग, जिसके लिए विक्टिम कंसर्न दे रहा है अपनी, ठीक है। एग्जाम्पल, अगर हाईली इंटॉक्सिकेटेड वुमेन गिव कंसेंट फॉर डूइंग सेक्सुअल इंटरकोर्स देन मैन वुड बी एक्यूज्ड, ठीक है, बिकॉज वुमेन इज द विक्टिम इन दैट केस, इन द केस ऑफ रेप, एंड सी इज अनेबल टू अंडरस्टैंड द नेचर एंड कॉन्सिक्वेंस, देन इन दैट कॉन्सिक्वेंस इन दैट सिचुएशन हाईली इंटॉक्सिकेशन सिचुएशन ही सी गिव द कंसेंट, देन दैट कंसेंट वुड नॉट बी कंसर्ड टू बी कंसिडर टू बी अ कंसेंट एंड मैन वुड बी लाइबल फॉर द रेप। सो सेकंड पैराग्राफ इज टॉकिंग अबाउट, सेक्शन 92 पैराग्राफ इज टॉकिंग अबाउट अनसाउंडनेस इंटॉक्सिकेशन। अब इवन इफ विक्टिम इज वॉलेंटरली इंटॉक्सिकेटेड देन ऑल्सो दैट सिचुएशन इज कवर्ड अंडर सेकेंड पैराग्राफ ऑफ सेक्शन 90, ठीक है, क्योंकि इसमें कहीं पे भी ऐसा नहीं लिखा है, इसमें कहीं पे भी ऐसा नहीं लिखा कि जो विक्टिम है इज वॉलेंटरली और इनवॉलेंटरली इंटॉक्सिकेटेड, ठीक है। सो बोथ द सिचुएशंस आर कवर्ड इन सेक्शन 90 एंड दिस इज टॉकिंग, सेक्शन 90 इज टॉकिंग अबाउट द इंटॉक्सिकेशन ऑफ द विक्टिम, नॉट ऑफ द एक्यूज्ड, एंड टॉकिंग अबाउट द अनसाउंडनेस ऑफ माइंड एंड इंटॉक्सिकेशन, बट इट मस्ट बी रिमेम्बर दैट विक्टिम इज अनेबल टू अंडरस्टैंड द नेचर एंड कॉन्सिक्वेंस, ठीक है, नेचर एंड कॉन्सिक्वेंस दोनों को समझने में अनेबल होना चाहिए, तभी इसका बेनिफिट मिलेगा, ठीक है, सेक्शन 90 में कवर होगा। जो कंसेंट विक्टिम दे रहा है उसका नेचर और कॉन्सिक्वेंस दोनों समझने में वो अगर असमर्थ होता है, तभी सेक्शन 90 के अंदर वो कवर होगा। नाउ लेट्स सी फर्स्ट पैराग्राफ ऑफ सेक्शन 90। ए कंसेंट इज नॉट सच ए कंसेंट एज इट इंटेंडेड बाई एनी सेक्शन ऑफ दिस कोड। इफ द कंसेंट इज गिवन बाई ए पर्सन अंडर फियर ऑफ इंजरी और अंडरस्टैंड ए मिसकंसेप्शन ऑफ फैक्ट, ठीक है, एंड इफ द पर्सन डूइंग द एक्ट नोज और हैज रीजन टू बिलीव दैट द कंसेंट वॉज गिवन इन कॉन्सिक्वेंस ऑफ सच फियर और मिसकंसेप्शन, ठीक है। तो वॉट दे आर टॉकिंग अबाउट इज दैट, कि जो कंसेंट दी गई है किसी व्यक्ति के द्वारा, तो वो या तो इंजरी के फियर में या मिसकंसेप्शन के फियर में दी गई है, और जो व्यक्ति एक्ट कर रहा है, मीन्स कोई एक्ट कर रहा है, तो वो जानता है, उसको नॉलेज है या फिर रीजन टू बिलीव है, तो इधर मीन्स ये देखिए, नॉलेज है और अगर रीजन टू बिलीव भी है अगर कुछ उसको, कि जो कंसेंट दी गई है वो किसी फियर में दी गई है या फिर मिसकंसेप्शन में दी गई है। हेयर इन दिस फर्स्ट पार्ट इट इज नो वेयर रिटन कि जो फियर ऑफ इंजरी है या फियर ऑफ इंजरी है वो किसके द्वारा दिया गया है, हो सकता है वो एक्यूज द्वारा दिया गया है या फिर किसी थर्ड व्यक्ति द्वारा दिया गया है। तो अगर वो किसी भी व्यक्ति द्वारा दिया गया है फियर ऑफ इंजरी, और उस फियर ऑफ इंजरी की वजह से वो कंसेंट दी गई है विक्टिम द्वारा, देन इट इज सेड टू बी दैट द कंसेंट इज नॉट ए कंसेंट अंडर द सेक्शन 90। इट इज नॉट सच ए कंसेंट इट इज इंटेंडेड विच इज इंटेंडेड एज बाई एनी सेक्शन ऑफ दिस कोड, ठीक है। सो वॉट द फर्स्ट पैराग्राफ इज टॉकिंग अबाउट ऑफ सेक्शन 90, इट सेज कि एक्यूज्ड है कोई, ए विक्टिम है कोई भी, ठीक
ठीक है, और विक्टिम बी ने कोई फियर ऑफ इंजरी की वजह से या मिसकंसेप्शन की वजह से अगर कोई कंसेंट दिया है, और जो एक्यूज्ड है ए उसको पता है कि जो, या तो नॉलेज है या फिर रीजन टू बिलीव है कि जो कंसेंट है हमारे फियर ऑफ इंजरी की वजह से या मिसकंसेप्शन की वजह से. व्हाट इज इंजरी? इट इज डिफाइंड इन सेक्शन 44 ऑफ इंडियन पीनल कोड, दैट इज हार्म टू माइंड बॉडी और प्रॉपर्टी. ठीक है, तो तब क्या कहते हैं इधर, कंसेंट को वो कंसेंट नहीं माना जाएगा विच इज इंटेंडेड बाय एनी ऑफ द सेक्शन ऑफ दिस कोड. ठीक है, फियर मे बी गिवन बाय एक्यूज्ड और समवन थर्ड पर्सन आल्सो. ठीक है, तो ये कहीं पे भी नहीं लिखा इस पार्ट में, फर्स्ट पार्ट में, इस सेक्शन में, कि फियर किसके द्वारा दिया गया है. ठीक है, तो वो एक्यूज द्वारा भी दिया जा सकता है या फिर किसी थर्ड व्यक्ति द्वारा भी दिया जा सकता है. नाउ वी वुड सी दिस पार्ट, मिसकंसेप्शन ऑफ फैक्ट. इस पर कुछ केसेस देखेंगे हम. तो फर्स्ट केस देखते हैं इस पर, दिलीप सिंह उर्फ अलियास दिलीप कुमार, ठीक है, वर्सेस बिहार 2005 सुप्रीम कोर्ट का केस है. इसके फैक्ट्स जान लेते हैं पहले. व्हाट आर द फैक्ट्स? ए और डब्ल्यू, ए कोई आदमी था, डब्ल्यू इज ए वोमेन. ठीक है, ए इज मैन. ठीक है, तो ए प्रोमिस करता है डब्ल्यू को टू मैरी है. ठीक है, तो मैरी के लिए प्रोमिस करता है, एंड अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ दिस मैरिज, या फिर प्रॉमिस ऑफ मैरिज, द इन्फ्लुएंस ऑफ प्रॉमिस ऑफ मैरिज, कि वो भाई मेरे से शादी कर लेगा. तो उसमें बहकावे में आकर डब्ल्यू क्या करती है, बाई मिसकंसेप्शन. ठीक है, वो मिसकंसेप्शन में आ जाती हैविंग बिलीव दैट सी वुड गेट मैरिड टू ए, गिव परमिशन टू डू सेक्सुअल इंटरकोर्स. ठीक है, तो ए को परमिशन दे देती है सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के लिए. ठीक है, अब इट इज इमेटेरियल वेदर अर्लियर सेक्सुअल इंटरकोर्स डन बाई ए विद डब्ल्यू विदाउट एनी प्रोमिस एंड आफ्टर ए पीरियड ऑफ टाइम, मतलब इस पीरियड तक तो उसने विदाउट एनी प्रोमिस सेक्सुअल इंटरकोर्स किया, फिर इस पीरियड ऑफ टाइम के बाद उसने जो सेक्सुअल इंटरकोर्स किया, उसने बोल दिया इस पीरियड ऑफ टाइम में अब बहुत हो गया, बस तुम मेरा इस्तेमाल कर रहे हो और मैं अब नहीं करूंगी तुम्हारे साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स, या तो तुम मेरे से शादी करो अदरवाइज आई वुड नॉट गिव द कंसेंट. तो उसने कहा ठीक है ठीक है, टाइम तो दो थोड़ा, मैं घर वालों से पूछ लेता हूँ. तो उसके बाद उसने इस पीरियड ऑफ टाइम उससे मिसकंसेप्शन में सेक्सुअल इंटरकोर्स किया. तो केस हुआ इस पीरियड ऑफ टाइम के किसी इंस्टेंस के लिए. ठीक है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वेदर, तो इट इज मैटर ऑफ फैक्ट एंड अदर एविडेंस वुड बी सीन ऑन दीज, के कोई और, तो वो डिपेंड करता है कि अदर एविडेंसेस किस चीज को ज्यादा कॉरोबरेट करेंगे, तो वही पार्ट ज्यादा मजबूत हो जाएगा. ठीक है, तो दिस वुड बी अ कॉरोबरेटिव एविडेंस टू इन फेवर ऑफ द एक्यूज्ड, एंड दिस पार्ट वुड बी अ कॉरोबरेटिंग एविडेंस फॉर द विक्टिम के लिए. ठीक है, अगर अगर और मटेरियल एविडेंस के साथ है प्रूव कर दे कि भाई इसमें यहाँ पे उसने एक्सेप्ट कर लिया विक्टिम ने कि भाई हाँ इधर विदाउट कंसेंट हुआ था उसके, उसने कोई ऐसा मिसकंसेप्शन नहीं किया था, शादी के लिए प्रॉमिस नहीं की थी और बाद में कह दिया. ठीक है, और अदर प्रूफ हो जाए देन ही मे गेट द डिफेंस. बट अब हम आइडियल सिचुएशन लेकर चलते हैं कि मिसकंसेप्शन में उसने सेक्स करने दिया. ठीक है, अपने साथ. अब लेटर ऑन क्या होता है, ए कहता है ठीक है मैं अपने घर वालों से तो पूछ लूँ एक बार, तो नहीं घर वालों से परमिशन लेनी पड़ेगी अदरवाइज मैं नहीं कर पाऊंगा, तो उसके एफर्ट देखे जाएंगे कि वेदर ही एफर्टेड दैट मच और नॉट टू गेट द परमिशन फ्रॉम देयर फैमिली पर्सन. ठीक है, अब उसने गया, वैसे इस केस में तो उसने कंसेंट वो घर वालों से कोई परमिशन ली नहीं और डायरेक्टली मना कर दिया था, रिफ्यूज टू मैरी डब्लू. बट अगर सिचुएशन अगर डिफरेंट होती कि वो घर वालों से कहता, ये कहता अपने फैमिली मेंबर से कि भाई मैं शादी करना चाहता हूँ, तो फैमिली मेंबर्स अगर कंसेंट नहीं देते, नहीं नहीं तुम नहीं करोगे, तो इतना हो जाता, देन इट वुड बी कंसिडर्ड दैट ही नॉट ट्राइड. ठीक है, बट
उधर वो कहता कि नहीं मैं शादी, अगर तुम परमिशन नहीं दोगे मैं कोर्ट मैरिज कर लूंगा, मैं बाहर चला जाऊंगा, मैं अलग रहने लगूंगा। तो इस तरह कुछ एफर्ट करता है या फिर वकील वगैरह से जाके बात कर लेता है या फिर उधर कोर्ट मैरिज के पेपर वगैरह बना लेता है, और उस टाइम वो शादी करने के लिए तैयार हो जाता है या आर्य समाज मंदिर में चले जाता है, वहाँ पे शादी हो रही है, तो उसी टाइम खबर उसके पिताजी वगैरह उसको धमकी देते हैं, अगर तुमने शादी की तो मैं जहर खा लूंगा, या फिर जहर खाकर हॉस्पिटलाइज हो जाते हैं। तो उस सिचुएशन में वो शादी से छोड़ कर आता है। तो देन सिचुएशन वुड बी कंसिडर्ड दैट इट इज नॉट ए सिचुएशन ऑफ मिसकंसेप्शन। तो इस पॉइंट पे जब उसने जो परमिशन ली घर वालों से, तो उस सिचुएशन को देखा जाएगा कितने एफर्ट करे। तो इधर जो एफर्ट होंगे उस एफर्ट्स को इधर से कोरिलेट किया जाएगा। अगर एफर्ट कम होंगे तो माना जाएगा इधर से कोरिलेट किया जाएगा जिस टाइम उसने प्रॉमिस किया था डब्ल्यू को, ठीक है, प्रॉमिस किया था और माना जाएगा मिसकंसेप्शन किया है डब्ल्यू के साथ। और अगर इधर एफर्ट ज्यादा होंगे तो इसको कोरिलेट किया जाएगा इस वाली टाइम से और माना जाएगा कि दैट ही डज सेवरल एफर्ट्स डिस्पाइट दैट ही वुड नॉट गेट परमिशन फ्रॉम द फैमिली मेंबर्स एंड सो ही वॉज नॉट मैरिड टू डब्ल्यू। तो यहाँ पे मिसकंसेप्शन नहीं माना जाएगा। तो वो डिपेंड करेगा फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस पे, ठीक है। तो इस सिचुएशन में उसने खाली रिफ्यूज कर दिया उसको डायरेक्टली, तो विदाउट, और तो इसको कोरिलेट किया गया उस समय से जब उसने कंसेंट दी थी डब्ल्यू ने अंडर द मिसकंसेप्शन कि वो मुझसे शादी कर लेगा। तो दो टेस्ट होंगे इसमें, वेदर डब्ल्यू एक्ट अंडर द मिसकंसेप्शन, तो डब्ल्यू ने मिसकंसेप्शन में कोई परमिशन वगैरह दी थी, एंड ए नोज दैट सी इज गिविंग परमिशन अंडर द मिसकंसेप्शन। तो ये दो चीज देखनी पड़ेंगी इस सिचुएशन में। सो हेयर इन दिस केस हेयर टुडेज इंटेंशन ऑफ ए, जो आज की इंटेंशन है ए की, रिलेट्स टू द डेटेड बैक, ठीक है, इधर से रिलेट किया जाएगा जो बैक में उसने प्रॉमिस की थी, टू डेट व्हेन ही प्रॉमिस्ड, हेयर इट इज ए केस ऑफ रेप, क्योंकि उसने कोई एफर्ट नहीं किए, तो इस सिचुएशन में इट वुड बी कंसिडर्ड दैट इट इज ए रेप। बट इफ ए ट्राइड हार्ड टू गेट मैरिड बट नॉट गेट परमिशन फ्रॉम द फैमिली मेंबर्स, देन ए वुड नॉट लाइबल फॉर द रेप। नेक्स्ट केस इज यदेला श्री निवास राव वर्सेज स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश 2006 सुप्रीम कोर्ट का। थर्ड केस इज दीप गुलाटी वर्सेज स्टेट ऑफ हरियाणा 2013 सुप्रीम कोर्ट का। तो इधर बर्डन ऑफ प्रूफ फर्स्ट इनिशियली कौन पे होता है, ऑन प्रोसिक्यूशन होता है। प्रोसिक्यूशन किसकी तरफ से होता है, विक्टिम की तरफ से होता है कि इसके साथ रेप हुआ है, द कंसेंट टेकन बाई हर इज नो कंसेंट बिकॉज इट इज टेकन अंडर द मिसकंसेप्शन, दैट्स वाई द रेप इज इट इज कंसिडर्ड टू बी रेप। उसके बाद जब बर्डन ऑफ प्रूफ शिफ्ट हो जाता है किस पे, अक्यूज पे, तब उसको प्रूफ करना पड़ेगा दैट कंसेंट इज फ्री कंसेंट एंड इट इज नॉट अंडर द मिसकंसेप्शन, सो इट इज नॉट लाई अंडर सेक्शन 90, 90 की डेफिनेशन, नेगेटिव डेफिनेशन में लाई नहीं करेगा, सो इट इज अ वैलिड कंसेंट अंडर सेक्शन 90। सो इन द अबव केसेस द एग्जामिनेशन विल बी एज टू वेदर द अक्यूज्ड इंटेंडेड टू मैरी हर और नॉट, ठीक है। तो ये एग्जामिनेशन रहेगा कि उसकी इंटेंशन थी मैरी करने की नहीं, एट द, और ये किस टाइम का एग्जामिनेशन करेंगे हम, एट द टाइम व्हेन ही मेक द प्रॉमिस एंड फॉर दैट द कंडक्ट ऑफ द अक्यूज्ड विल बी एग्जामिन्ड पर्टिकुलरली हिज कंडक्ट एट द टाइम ऑफ कंसेंट एंड सब्सिक्वेंट कंडक्ट, ठीक है। तो वो देखने के लिए कि उस टाइम उसकी इंटेंशन थी कि नहीं, उसके लिए हम उसका कंडक्ट कौन कौन से देखेंगे, उस टाइम का कंडक्ट देखेंगे जिस टाइम उसने कंसेंट दी थी, विक्टिम ने कंसेंट दी थी, और उसके सब्सिक्वेंट कंडक्ट को देखेंगे जब एक्यूज ने डिनाइल किया था। जैसे कि ए सेड टू हिज फ्रेंड बी दैट ही इज नॉट गोइंग टू मैरी डब्ल्यू, एंड बी एज विटनेस अगेंस्ट ए कम्स टू द कोर्ट और उसके खिलाफ बयान दे देता है, देन इट वुड बी सीन एज एविडेंस, और वो प्रीवियस कंडक्ट को देख लेंगे उसके, पर्टिकुलरली कंसेंट जिस टाइम उसने कंसेंट ली थी उस टाइम क्या इंटेंशन रही थी उसकी, तो इसको रिलेट करेंगे, ठीक है, और सब्सिक्वेंट कंडक्ट को देखेंगे। इफ
he subsequently refused to marry her, then if it is found that it is a flat refusal, clear साफ वैसे मना कर दिया flatly, and he did not make any efforts, बिना किसी effort के मना कर दिया to marry her, that will manifest, तो वो अपने आप में manifest करेगा उसके his intention not to marry her, तो उस intention को हम correlate करेंगे back वाली पुरानी वाली intention से, ठीक है, कि क्या पहले क्या intention रही होगी जब उसने consent ली थी, ठीक है, not to marry her, and that will be relate back to the point of time when he had obtained the consent. The accused thus can be said to have obtained the consent with the knowledge that he will not marry her, and it can be said that the victim acted under the misconception of fact, and also since the accused knew that he will not marry her, then the accused will be liable for the offense of rape as the consent was not a valid consent. ठीक है, तो यही मैंने आपको समझाया है कि relate back करेंगे और माना जाएगा कि जो consent ली थी वो उस टाइम उसकी भी कंसेंट नहीं थी, जो उसकी इंटेंशन नहीं थी कि मैरी करने की इंटेंशन नहीं थी, और ये माना जाएगा विक्टिम एक्टेड, इस वजह से विक्टिम ने मिसकंसेप्शनली एक्ट किया था और एक्यूज को पता था कि वो शादी नहीं करने वाला उससे, देन द एक्यूज्ड विल बी लायबल फॉर द ऑफेंस. सो इस वजह से कंसेंट को वैलिड कंसेंट ना मानकर और एक्यूज को ऑफेंस ऑफ रेप के लिए लायबल किया जाएगा. Now let's see section 80, accident in doing a lawful act. ठीक है, nothing is an offence which is done by accident or misfortune, accident or misfortune and without any criminal intention or knowledge. Means ये नहीं होनी चाहिए ना, तो हमारे criminal intention या knowledge. ठीक है, तो दो means के बारे में बात कर रहा है. In doing of a lawful act, act हमारा lawful होना चाहिए, in a lawful manner, और वो भी हमारा लॉफुल मैनर द्वारा किया जाए, बाय लॉफुल मींस, और जो साधन हमने इस्तेमाल किए हैं वो भी लॉफुल मींस, वो भी लॉफुल होने चाहिए. ठीक है, एंड विद प्रॉपर केयर एंड कॉशन, वी आर नॉट सेइंग विद गुड फेथ. ठीक है, विद प्रॉपर केयर एंड कॉशन. सो इन सेक्शन 80, एक्सीडेंट हुआ कोई मिस या मिसफॉर्चून हुआ बाय डूइंग ए लॉफुल एक्ट by lawful manner, in lawful manner and by lawful means. ठीक है, without, with precaution, कोई lawful manner means with precautions किया गया कोई act by lawful means and with proper care and caution, not used good faith. Good faith का मतलब होता है due care and attention. ठीक है, and without any criminal intention or knowledge. These are the elements in section 18. These must be fulfilled. ठीक है, let's see the illustration. A is at work with a hatchet, एक मतलब कुलाड़ी, the head flies off and kills a man. कुलाड़ी का आगे का जो सिरा है लोहे का रहता है वो निकल गया और उछल कर किसी के सिर पे लग गया आदमी के और वो मर गया. kills a man who is standing by, वहाँ पे खड़ा था उसके सिर पे लग गया मर गया. here if there was no want of proper caution on the part of A, his act is excusable and not an offence. ठीक है, तो अगर यहाँ पे माना जाता है कि उसने अगर proper caution से काम किया है तो माना जाएगा कि कोई offence नहीं किया उसने. ठीक है, क्यों, अगर proper caution से काम किया है तो माना जाएगा कि उसने कोई offence नहीं किया. अगर इसी example में ऐसा हो कि भाई hatch का जो head था वो बार बार निकलता था और कई बार निकल के accident होते बच गया किसी का और मर, मतलब किसी को लगे बच गया, फिर भी उसने कुछ उसकी स्टिक वगैरह नहीं बदली या फिर उस तरह की, या फिर ठीक है, और तब उसका माना जाएगा दैट ही इज नॉट एक्टेड अंडर द प्रॉपर क्वेश्चन एंड ही विल नॉट गेट द डिफेंस अंडर दिस सेक्शन. बट उसी सिचुएशन में अगर एक आध बार पहले ऐसा हो चुका है और उसके बाद उसने लकड़ी बदल दी या फिर उसका जो बेटा है बदल दिया, तो उसके बाद भी अब कोई वो कार्य कर रहा था, अपना वर्क कर रहा था, देन द हैच निकल गया, उसका हेड निकल गया, देन ही वुड गेट द डिफेंस, बिकॉज उसने प्रॉपर कॉशन किया, उसने लकड़ी वगैरह बदल दी, अब उसके बाद कुछ हुआ, देन इट्स जस्ट एन एक्सीडेंट. सो वी वुड टेस्ट ऑन द एलिमेंट्स ऑफ दिस सेक्शन. ही इज डूइंग अ लॉफुल एक्ट, लकड़ी काटना, लॉफुल मैनर से कर रहा था, कुल्हाड़ी वगैरह से ही कर रहा था और किसी चीज़ से नहीं कर रहा था, विद प्रिक्यूशन कर रहा था, उसका बेटा बेटा बदल दिया था या फिर नया था जो कुछ भी था,
लॉफुल मीन्स से कर रहा था, ठीक है, प्रॉपर केयर और कॉशन के साथ कर रहा था, विदाउट क्रिमिनल इंटेंशन, उसकी कोई मारने की इंटेंशन या नॉलेज नहीं थी, और तब एक्सीडेंट होता है और मिसफॉर्चून होता है, देन ही वुड गेट डिफेंस अंडर सेक्शन 80। तो अब प्लेन रीडिंग देखते हैं सेक्शन 18 की, नथिंग इज एन ऑफेंस व्हिच इज डन बाय एक्सीडेंट और मिसफॉर्चून एंड विदाउट एनी क्रिमिनल इंटेंशन और नॉलेज। तो सिंपल देखते हैं कि अगर एक्सीडेंट और मिसफॉर्च्यून भी हुआ तब भी डिफेंस नहीं मिलेगा सेक्शन 80 में, उसके साथ अदर एलिमेंट्स फुलफिल होने चाहिए, क्रिमिनल इंटेंशन, नॉलेज। तो काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे कि रोड पे एक्सीडेंट करवा दिया, फिर उस तरीके के और कोई एक्सीडेंट हो जाते हैं, मशीन वगैरह से फैक्ट्री में एक्सीडेंट हो जाते हैं, और लॉफुल एक्ट है, चलो ठीक है लॉफुल मैनर में हो रहा है, ठीक है लॉफुल मीन से हो रहा है, ठीक है, पर प्रॉपर केयर और कॉशन नहीं हुआ कि मशीन पुरानी है, जंग वंग लग गई, या फिर किसी की इंटेंशन थी कि भाई एक्सीडेंट करवाना किसी को मारने के लिए, क्रिमिनल इंटेंशन रोड पर, देन वैसे तो एक्सीडेंट है बट ही वुड नॉट गेट डिफेंस अंडर सेक्शन 80। अब इसमें एक दो क्वेश्चंस देख लेते हैं हम, कि एक क्वेश्चन है इस वन कि एक कैरिंग ए पिस्टल इन हिज पॉकेट, ठीक है, बी ट्राई टू पिक पॉकेट ऑफ ए, एक पॉकेट मारे बी, ए जा रहा है, उसकी जेब में पिस्टल है, एंड बी वॉज नॉट अवेयर, ठीक है, बी अवेयर नहीं है पॉकेट मार कि उसके पिस्टल है, ड्यूरिंग दैट प्रोसेस, ठीक है, अब अवेयर नहीं है उसके, और उसमें जो पिस्टल है एक ही जेब में वो अनलॉक्ड है, और जैसे ही वो जेब में हाथ डालता है पॉकेट मारने के लिए, तो वो उसका ट्रिगर दब जाता है और ए मर जाता है, ए डाइड बाय गन, ठीक है। तो क्या विल गेट डिफेंस अंडर सेक्शन 80, ही विल गेट डिफेंस अंडर सेक्शन 80, कौन, बी, सिंस बी इज नॉट एक्टिंग एंड शूटिंग फ्रॉम ए पिस्टल इवन ही वॉज नॉट अवेयर ऑफ फॉर पिस्टल, ठीक है, तो क्या होगा इस सिचुएशन में, ठीक है। और दूसरा ये है कि हमारा बी गोज इन टू द हाउस ऑफ ए चोरी करने के लिए एंड ए कॉट बी, ठीक है, ड्यूरिंग क्वेरल जो पिस्टल रखी थी बी की पॉकेट में उसका ए के पता नहीं था, और लड़ाई हो रही थी और बी के बीच में, तो वो अनलॉक हो गई और उसमें से गोली निकल गई, गोली चल गई और उससे बी मर गया हमारा, ठीक है, तो क्या मर्डर के लिए लायबल होगा हमारा, मर्डर के लिए लायबल होगा ये जो ए होगा थीफ, तो केडी गौर में दे रखा किताब है उसमें इसको क्लियरली बता रखा है, इस पर कोई एज सच केस लॉ तो है नहीं, बट लॉर्ड मैकाले ने ये डिस्कस किया था, हमारे लॉर्ड मैकले ने लॉ कमीशन में, वार्ड लॉर्ड मैकले सेज एंड डिस्कस्ड, जो वहां पर गया था थीफ गया था, तो थेफ्ट का एक डिफरेंट एक्ट है, ठीक है, अगर उसके रिगार्डिंग देखेंगे तो वो लॉफुल एक्ट नहीं कर रहा, लॉफुल मैनर में नहीं कर रहा, लॉफुल मीन्स पे, तो लॉफुल एक्ट ही नहीं कर रहा, तो बाकी के एलिमेंट्स तो वो देखने की जरूरत ही नहीं है सेक्शन 80 में, तो ही वुड नॉट गेट डिफेंस फॉर द थेफ्ट, बट मर्डर के रिगार्डिंग देखेंगे, जो शूटिंग का जो एक्ट हुआ, जो गन के रिगार्डिंग देखेंगे, देन इज द थीफ हैविंग एनी बिजनेस विद द गन, गन के साथ कोई उसका लेना देना था, तो उसकी ना तो कोई क्रिमिनल इंटेंशन थी मारने की, ना नॉलेज थी, ठीक है, और प्रॉपर केयर एंड कॉशन, ठीक है, तो पर्टिकुलरली अगर देखते हैं हम प्रॉपर केयर एंड कॉशन अगर अपना रहा है, तो वो अगर एक जगह लड़ रहा है, हम लड़ रहा है, तो उसको ना तो गन के बारे में पता, ठीक है, तो सवाल नहीं उठता इसका प्रॉपर केयर एंड कॉशन का, क्यों, क्योंकि उसको गन के बारे में पता ही नहीं है, ठीक है, तो हम एक्ट, इस एक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, और इसके लिए लाइबिलिटी कि वेदर ही वुड बी लाइबल फॉर द मर्डर और नॉट, तो प्रॉपर केयर एंड कॉशन का कोई क्वेश्चन नहीं उठता, लॉफुल मीन्स फॉर द गन कोई क्वेश्चन नहीं उठता, क्यों, क्योंकि उसको गन के बारे में नहीं पता, लॉफुल मैनर, ठीक है, लॉफुल मैनर क्यों, गन के बारे में नहीं पता, तो मैनर का भी कोई, और लॉफुल एक्ट, ठीक है, इवन दो लॉफुल एक्ट ही इज नॉट एंटर टू फॉर या डूइंग द लॉफुल एक्ट ऑफ थीफ थेफ्ट, बट हियर लॉफुल एक्ट विद द गन, गन से कोई लॉफुल एक्ट का कोई क्वेश्चन भी नहीं उठता,
कि गन के बारे में उसको पता नहीं है, तो लॉफुल एक्ट ये भी क्लियर नहीं होता, तो एक्सीडेंट दैट इज जस्ट एन एक्सीडेंट, तो उसकी इंटेंशन नहीं थी, नॉलेज नहीं थी ना, और ये जो एक्ट हुआ ड्यू टू द एक्सीडेंट हुआ, तो इनके बारे में तो क्वेश्चन अभी ना, तो उसके विद रिगार्डिंग टू दिस एक्ट के गन से रिलेटेड कोई उसका नॉलेज है ही नहीं, तो ये तो उसमें रहेंगे, हमारे कंट्रोवर्सी में रहेंगे, सो ही वुड गेट द डिफेंस अंडर सेक्शन 80, सिंस बी इज नॉट एक्टिंग एंड शूटिंग फ्रॉम ए पिस्टल, इवन ही वॉज नॉट अवेयर फॉर द पिस्टल, हियर टू एक्ट डन थेफ्ट और शूटिंग, ठीक है, ही वुड गेट डिफेंस इन एक्ट ऑफ शूटिंग बट नॉट अंडर थेफ्ट, ठीक है, सो वी कैन से दैट इन द टू केसेज अबाउट टू केसेज द एक्यूज वॉज नॉट एक्चुअली डूइंग एनी एक्ट विद द वेपन, द लार्जर एक्ट वॉज अनलॉफुल, जो लार्जर एक्ट थेफ्ट का एज वॉज रिलेटेड टू थेफ्ट बट द इमीडिएट एक्ट विच कॉज द डेथ वॉज शूटिंग, ठीक है, इमीडिएट एक्ट बाद वाला फ्रॉम द पिस्टल एंड दैट एक्ट कैन नॉट बी सेड टू हैव बीन डन बाई द एक्यूज एज द एक्यूज वॉज नॉट डूइंग एनी एक्ट विद द पिस्टल एट द टाइम वेन द पिस्टल शूट, ठीक है, इट विल बी इनइक्विटेबल टू मेक द एक्यूज लाइबल फॉर समथिंग विच ही डिड नॉट डू एट ऑल, सो वी कैन से दैट किसी ऐसे एक्ट, कोई ऐसा एक्ट हो जाता है जिसका कोई लेना देना ही नहीं है दूसरे व्यक्ति का उसके साथ, और उसको एक्सीडेंट अगर हम डायरेक्टली पहले कहते हैं दैट इट वॉज एक्सीडेंट और मिसफॉर्चून, और उस वो किसी ऐसे साधन से होता है जिससे कोई लेना देना ही नहीं है जैसे बंदूक इस केस में है, तो उसमें बाकी के एलिमेंट्स को एग्जामिन करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है, प्रॉपर केयर कॉशन वगैरह ये सब, ठीक है, क्योंकि उसकी कोई क्रिमिनल इंटेंशन या नॉलेज नहीं थी उस पर्टिकुलर एक्ट को करने के लिए, इट इज जस्ट वॉज एन एक्सीडेंट एंड ही वुड गेट द डिफेंस। अब इसी में एक एग्जाम्पल, अदर एग्जाम्पल ले लेते हैं, दो व्यक्ति हैं, फ्रेंड हैं, एक के पास बंदूक है, वो इसकी तरफ पॉइंट आउट करता है बी की तरफ, ये बंदूक पॉइंट आउट करता है पिस्टल, और केयरलेसली वो अनलॉक्ड बंदूक है, ठीक है, और वैसे मजाक में करता है ऐसे नहीं, और उससे गोली चल जाती है, देन वेदर ही वुड बी लाइबल अंडर सेक्शन 80 और नॉट, सो इन द थर्ड सिचुएशन जब पॉइंटिंग आउट कर रहा है केयरलेसली अनलॉक्ड पिस्टल को, ए विद नेग्लिजेंस दैट इज बाई अनलॉक्ड पिस्टल पॉइंटिंग टू बी विद लोडेड पिस्टल, ठीक है, एंड मेकिंग फन, ठीक है, हंसी मजाक कर रहा है, एंड ड्यूरिंग दैट गन शूट एंड बी डाइड, ठीक है, हियर ए वुड लाइबल फॉर द डेथ ऑफ बी, वाई, बिकॉज ही वुड नॉट गेट द डिफेंस अंडर सेक्शन 80, बिकॉज इवन दो इट वॉज एन एक्सीडेंट बट ही इज डूइंग सम एक्ट विद द जो वेपन है, मर्डर वेपन है, उसके साथ कुछ एक्ट कर रहा है और उसकी नॉलेज में है, विदाउट क्रिमिनल इंटेंशन कर रहा है, विदाउट नॉलेज, ठीक है, अगर है कि नहीं वो देखना पड़ेगा, रीजन टू बिलीव विदर इंटेंशन की जो मीन्स लिया नहीं लिखा गया है, और जो मेन थिंग है प्रॉपर केयर एंड कॉशन नहीं है इसमें, ठीक है, तो एक एलिमेंट मिसिंग है, देन ही वुड बी लाइबल अंडर सेक्शन 80, सो इन द थर्ड केस हिज एक्ट वॉज नेग्लिजेंट एंड ही इज नॉट टेकिंग प्रॉपर केयर एंड कॉशन, सो ही वुड बी लाइबल एंड नॉट गेट डिफेंस अंडर सेक्शन 80। नाउ लेट्स सी सेक्शन 76, एक्ट डन बाई ए पर्सन बाउंड और बाई मिस्टेक ऑफ फैक्ट बिलीविंग हिमसेल्फ बाउंड बाई लॉ, ठीक है, नथिंग इज एन ऑफेंस विच इज डन बाई ए पर्सन हु इज, इसके बाद डायरेक्ट इधर से पढ़ते हैं, डन बाई ए पर्सन हु इज बाउंड बाई लॉ टू डू इट, ठीक है, तो जो बाउंड बाई लॉ है उसके द्वारा किया गया कोई कार्य ऑफेंस नहीं होगा, ठीक है, फिर उसके बाद इसको पढ़ते हैं, नथिंग इज एन ऑफेंस विच इज डन बाई ए पर्सन हु बाई रीजन ऑफ ए मिस्टेक ऑफ फैक्ट एंड नॉट बाई रीजन मिस्टेक ऑफ लॉ इन गुड फेथ बिलीव हिमसेल्फ टू बी बाउंड बाई लॉ टू डू इट, ठीक है, तो ये दो पार्ट हो गए सेक्शन 76 के, ठीक है, सेक्शन 76 इज टॉकिंग अबाउट द मिस्टेक ऑफ फैक्ट एंड नॉट ऑफ द मिस्टेक ऑफ लॉ, इन मैक्सिम वी वुड स्टडी इन दिस सेक्शन इग्नोरेंसिया लैक्स और जूरिस नॉन एक्सक्यूज एक्ट, इग्नोरेंसिया फैक्टी
और वी कैन से फैसेट डॉट एक्सक्यूज एट, ठीक है, दैट इज एक्सक्यूजेबल, एक्सक्यूज एट मीन्स एक्सक्यूजेबल, ठीक है. तो इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नॉट एन एक्सक्यूज बट इग्नोरेंस ऑफ फैक्ट इज एन एक्सक्यूज, दिस इज द मीनिंग ऑफ दिस. एंड वॉट सेक्शन 76 इज फॉर द accused, when the accused want to get the defense under section 76, he has to prove that he is bound by law to do it, that's why he acted, or who under the mistake of fact believe himself acting in good faith to be bound by law. ठीक है, तो ये इनमें से एक चीज प्रूव करनी पड़ेगी, then he would get the defense under section 76. Now we would see section 79, act done by a person justified or by mistake of fact believing himself justified by law. Nothing is an offense which is done by any person who is justified by law or by whom by reason of mistake of fact and not by reason of mistake of law in the good faith believes himself to be justified by law in doing it. ठीक है, the only difference between the 76 and section 79 is that in 76 it is written bound by law. And in section 79 it is written justified by law. Here it is written justified by law. Other things are totally same as in written in section 76 of the Indian Penal Code. Here we would see what is the meaning of bound by law. Bound by law means bound by legal duty. Okay? And justified by law means rights provided by law. Okay? तो इसको एक एग्जाम्पल के साथ हम देख लेते हैं. फॉर एग्जाम्पल, इफ एनी क्राइम इज हैपनिंग इन फ्रंट ऑफ ए पुलिस ऑफिसर, और पुलिस ऑफिसर भी कैसा है, उस एरिया का ड्यूटी ऑफिसर है, उस एरिया का ड्यूटी ऑफिसर है, और उस ड्यूटी ऑफिसर के सामने ही कोई क्राइम हो रहा है, ठीक है, मर्डर हो रहा है या फिर कुछ क्राइम हैपनिंग इन फ्रंट ऑफ ए पुलिस ऑफिसर, देन द पुलिस ऑफिसर, और वो ड्यूटी पर भी है, देन द पुलिस ऑफिसर इज ड्यूटी बाउंड टू स्टॉप इट or prevent it, then it would be under section 76, ठीक है, because he is bound by the legal duty. अब कोई example, another example देखते हैं, कहीं theft हुआ था, कभी एक महीने पहले कभी theft हुआ था, और पता है police officer को, उस जो thief है उसका नाम पता है, या फिर पता है कौन thief था, तो वो अचानक वो thief आ जाता है, and he is the IO of that case, और thief आ जाता है उसके सामने, then whether the police officer is bound by legally bound according to CRPC, he is not legally bound to arrest the police officer, he may arrest by the section 43 of CRPC, it is written he may arrest, koi zaruri nahi hai usko arrest kare hi kare, theek hai, to not legal duty, uski koi legal duty nahi hai arrest karna, but if the necessity of the case then he would arrest, agar ऐसी कोई जरूरत है कि फिर भाग जाएगा दोबारा ऐसी, तब वो अरेस्ट कर सकता है. अदरवाइज सेक्शन 41 ऑफ सीआरपीसी क्लियरली सेज दैट कि लेस देन ऑफ 7 इयर्स ऑफ ऑफेंसेस में, लेस देन 7 इयर्स का अगर कोई ऑफेंस ना हो, जो लेस देन 7 इयर्स के अगर कोई ऑफेंस है तो उसके लिए प्रॉपर वारंट वगैरह अगर वो ना रिनाउंस ना हो तब तक अरेस्ट नहीं कर सकते, तो वो लिखा है सेक्शन 41 के क्लॉज 1 सीआरपीसी में, ठीक है, तो 43 में लिखा है मे अरेस्ट. सो वी कैन से दैट व्हेन पुलिस ऑफिसर अरेस्टिंग ए पर्सन, ठीक है, अब यहाँ पे 7 साल से नीचे कोई ऑफेंस है उसमें, 7 साल से कम सजा है जिस ऑफेंस में और उसमें अरेस्ट कर लेता है, देन इट इज जस्टिफाइबल, और अरेस्ट कर लेता है पुलिस ऑफिसर किसी व्यक्ति को, और प्रिवेंट इन सेंड हिम टू द प्रिजन और कैप्ट अंडर द डिटेंशन, ठीक है, तो जेल में रख देता है उसको, देन ही मे बी जस्टिफाइबल, वो जस्टिफाई करेगा अपने एक्ट को वाई ही हैज अरेस्टेड. सो वाइल अरेस्टिंग पुलिस, द एक्ट ऑफ अरेस्ट इज जस्टिफाइबल एंड पुलिस ऑफिसर वुड जस्टिफाई हिज एक्ट, बट इफ द ऑफिस ऑफेंस इज गोइंग, इफ द ऑफेंस इज हेल्ड, या फिर उसके सामने कोई हो रहा है कोई ऑफेंस किसी ड्यूटी ऑफिसर के सामने, देन ही इज ड्यूटी बाइंड और बाउंड बाई द लॉ टू प्रिवेंट that act and to prevent the offense or to prevent the crime. This is the basic difference between the bound by law and justified by law. This is mere an example. अब इसी में एक और example ले लेते हैं कि कोई private व्यक्ति है और वहाँ पर
कोई व्यक्ति क्राइम करके भाग रहा है, ठीक है, तो ए क्राइम करके भाग रहा है और प्राइवेट व्यक्ति कोई बी खड़ा हुआ है, तो उधर से जब ही इज रनिंग फ्रॉम देयर एंड बी प्रिवेंट हिम फ्रॉम रनिंग, और उसको अरेस्ट कराने के लिए वो पकड़ लेता है और अरेस्ट कर लेता है, ठीक है, तो प्राइवेट व्यक्ति अभी देन ही इज नॉट लीगली बाउंड, बी इज नॉट लीगली बाउंड टू अरेस्ट हिम और टू प्रिवेंट हिम फ्रॉम डूइंग ए क्राइम, ठीक है, तो उसको रोकने के लिए भी बाउंड नहीं है, ही इज नॉट लीगली बाउंड टू स्टॉप हिम टू फ्रॉम डूइंग ए क्राइम, तो वी ही इज नॉट बाउंड बाई द लॉ, ही इज जस्टिफाइबल बाई द लॉ फॉर डूइंग हिज एक्ट, फॉर वॉट द एक्ट ऑफ अरेस्टिंग हिम एंड हेल्पिंग हेल्पिंग इन द अरेस्टिंग ऑफ दैट पर्सन दैट एक्यूज, ठीक है, सो दैट्स इट, नेक्स्ट वी वुड कंटिन्यू विद द सेम टॉपिक इन द नेक्स्ट लेक्चर, होप यू लाइक द लेक्चर, और एक पॉइंट और बताना था कि ये जो मैरिज वाला केस बताया था मैंने कि भाई रेप हो जाएगा अगर उसमें कंसेंट फ्री नहीं होगी उसकी, या फिर ठीक है मिसकंसेप्शन में अगर कंसेंट ली है, तो कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसमें लिविंग रिलेशनशिप में रहते हैं लोग बाग, ठीक है, तो हम आगे पढ़ेंगे हिंदू लॉ वगैरह में, तो रिलेशन लिविंग रिलेशंस होते हैं जो, तो इसमें अगर कोई डिफेंस लेना चाहे कि दैट वी आर मैरिड, कि हम मैरिड हैं और लिविंग रिलेशंस में रहते थे, तो कोई कहे कि भाई मैं 2 साल से रह रहा हूँ लिविंग रिलेशनशिप में, तो इट इज़ नॉट रेप, वी आर मैरिड एंड इट इज़ नॉट ए रेप, ठीक है, तो अब डिनाई नहीं किया उसने और बस किसी ने वुमेन ने एलिगेशन लगा दी कि ये मेरा रेप कर रहा है, काफ़ी दिन से रह रहा है, डिनाई कर रहा है, तो प्रूव करना है, तो वो कह रहा है कि मैं शादी करना चाहता हूँ और हम तो काफ़ी दिन से रिलेशनशिप में रह रहे हैं, तो वो कहना चाह रहा है कि भाई 2 साल से रिलेशनशिप में काफ़ी, इसमें सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी आ गया है, जजमेंट भी आ गए हैं कि लिविंग रिलेशनशिप एक मैरिज उसमें मेंटेनेंस वगैरह भी देना पड़ेगा, तो ये क्वेश्चन है, मेन चीज मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि व्हाट वाज द टाइम पीरियड जिसमें ये माना जाएगा कि लिविंग रिलेशन इज रिलेशनशिप इज कंसीडर्ड टू बी मैरिज, ठीक है, मैरिज के इक्विवेलेंट मानी जाएगी, तो वो देखा जाएगा फैक्ट सर्कमस्टेंसेस पे, एंड अगर कोई कहे 2-1 साल से रह रहा हूँ तो उसके लिए ज़्यादा टाइम पीरियड बताना पड़ेगा, 2 साल से ज़्यादा, अदरवाइज कोई क्लियर जजमेंट हो या फिर ज़्यादा टाइम पीरियड हो जैसे 2 साल से ज़्यादा, तो अदरवाइज शॉर्ट टाइम मेनली ये बताना चाहता हूँ, शॉर्ट टाइम का कोई लिविंग रिलेशनशिप हम मैरिज को प्रिज्यूम नहीं करेंगे, कि अगर कोई शॉर्ट टाइम से लिविंग रिलेशनशिप में रह रहा है तो ये नहीं माना जाएगा दैट दे आर मैरिड, ठीक है, शॉर्ट टाइम के लिए, तो 2 साल को भी शॉर्ट टाइम ही माना जाता है, अदरवाइज द जजमेंट्स वुड बी प्रिफर्ड. Okay, thank you guys for watching the lecture. Hope you liked the lecture.